Assalamu alaikum and welcome. Our today's lecture concerns applying moral philosophies to business ethics. In today's session, we will talk about what is a moral philosophy, how moral philosophy relates to business ethics, and different perspectives of moral philosophy. So, we start with the definition of moral philosophy. Etymologically, the word philosophy comes from Greek roots philo, meaning love, and sophos, wisdom. When someone studies philosophy, they want to understand how and why people do certain things and how to live a good life. In other words, they want to know the meaning of life. So, we can say that philosophy is a theory or attitude that acts as a guiding principle for behavior. We know that individuals learn decision-making approaches, philosophies through their cultural and social development. Moral philosophies are ideal moral perspectives that provide individuals with abstract principles for guiding their social existence. As it is said, a man is a social animal, meaning that he cannot move ahead in isolation. He has to cooperate with the society in which he lives. People who face ethical issues often base their decisions on their own values and principles of right and wrong, which they acquired from society in which they live. Individuals' moral philosophies are often used to justify decisions or explain actions. Moral philosophies bring people together in a cooperative, efficient, and productive marketplace. Moral philosophy is the branch of philosophy that contemplates what is right and wrong. It explores the nature of morality and examines how people should live their lives in relation to others, to other members in a society. So, moral philosophy has three branches. One branch, meta-ethics. It investigates big picture questions such as what is morality, what is justice, is there truth, and how can I justify my beliefs as better than conflicting beliefs held by others? The study of meta-ethics refers to the nature of ethical terms and concepts and to the attempt to understand the underlying assumptions behind moral theories. Therefore, it is the branch of ethics that seeks to understand the nature of ethical properties, statements, attitudes, and judgment. It covers a broad range of questions surrounding how we know what moral truth is, and even if moral truth exists, and how we learn about moral facts. Another branch of moral philosophy is normative ethics. Normative ethics answers the questions of what we ought to do. Normative ethics focuses on providing a framework for deciding what is right and what is wrong. It is always concerned with the articulation and the justification of the fundamental principles that govern the issues of how we should live and what we morally ought to do. Its most general concerns are providing an account of moral evaluation and possibly articulating a decision procedure to guide moral action. The third and last branch is applied ethics. Applied ethics is the philosophical examination from a moral standpoint of particular issues in private and public life that are matters of moral judgment. It is thus the attempts to use philosophical methods to identify the morally correct course of action in various fields of human life. It addresses practical issues of moral importance such as war and capital punishment. Applied ethics also tackles specific moral challenges that people face daily,
such as whether they should lie to help a friend or co-worker. So, whether our moral focus is big picture questions regarding what is morality, a practical framework regarding what we morally ought to do, or applied to specific dilemmas, moral philosophy always can provide the tools we need to examine and live in an ethical life. Next, we move on to how moral philosophy relates to business ethics. If you're like most of people out in the society, you expect businesses to behave in a reasonably ethical way. But that's the easy part. The real trick is figuring out what type of behavior is ethical, and that's where different philosophies of morals come into play. Business ethics demand that a company examines its behavior towards the outside world. It takes into consideration morality, ethical reasoning, and ethical application. Moral philosophy, as it is discussed, that it is the study of moral judgments, or the value that is placed on decisions about what is right or wrong, good or bad, just and unjust. Applying moral philosophies to business ethics is no simple task, especially in the global marketplace where notions of right and wrong mean different things for different cultures. Business ethics is simply the extension of moral philosophy into the practical questions it poses in the business world. Notions of right and wrong are endemic to all organizations in one way or another, but business owners can use these to determine the organizational culture of their company by focusing on making employees aware of their moral obligations in their business dealings with outsiders and those within. In short, moral philosophy can be used to create a culture of honesty and ethical business practice by creating a code of ethics that the company uses to shape its workers and leaders. Discipline. Moral philosophy can also be applied on a more practical level in determining how to discipline employees who may behave outside of the accepted norms of the organizational culture. With a code of ethics in place and an organizational emphasis upon ethical behavior, employees will know how they should act when faced with various ethical dilemmas, and they will know the consequences of their actions when they do not. Employee relations. How the organization relates to its employees and the terms and type of employment it offers is also another natural concern of business ethics. Moral philosophy can be used to help determine the ongoing relationships between managers and employees within the organization, both in terms of discipline and other ethical considerations such as manager-employee relation outside the workplace. Public perception. Moral philosophy can also be applied in the realm of business ethics to help determine and define how the organization is viewed by the rest of the business community and the community in which the business is located. One of the major questions that has arisen in business ethics throughout the modern industrial era is whether or not a business can or should serve as a moral agent. In other words, business ethics is concerned with whether or not a business and, by extension, its owner should be seen as a benefactor of the public. If so, then it must be determined to what extent this is true. Business owners can determine how to use their status within the community to benefit others through humanitarian efforts. These efforts can then in turn improve public perception of the business because of the way that is
that it plays an important role in helping others. And finally, we move on to perspectives of moral philosophy. As we have discussed earlier, that moral philosophy is the branch of philosophy that contemplates what is right and wrong. It explores the nature of morality and examines how people should live their lives in relation to others. कि जैसे हमें मालूम है कि एक इंसान सोसाइटी के अंदर रहता है और उस सोसाइटी के अंदर रहते हुए उसकी मॉरल फिलॉसफी डेवलप होती है, ठीक है, यानी कि एक सिस्टम उसे मिलता है जिसके अकॉर्डिंग वो मुख्तलिफ सिचुएशंस को इवेलुएट करता है और देखता है कि जी हर सिचुएशन के लिए क्या राइट और क्या रॉन्ग है, और फिर वो उसके अकॉर्डिंग अपनी ज़िंदगी गुजारता है, ठीक है। और एक इंसान को जो है वो अपनी ज़िंदगी गुजारते हुए इस सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ ऐसे सिचुएशंस फेस करना पड़ते हैं जहाँ पर उसने जो वो अपनी सोसाइटी से उसने लिया, जो मोरालिटी उसने अपनी सोसाइटी से गेन की, उसके अकॉर्डिंग वो उस सिचुएशन को, उस डिलेमा को इवेलुएट करेगा और फिर फाइनल वो कोई भी डिसीजन लेगा। तो हम लोग कह सकते हैं कि मॉरल फिलॉसफी प्रोवाइड्स अस डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स थ्रू विच वी कैन कंसिडर एंड इवेलुएट एथिकल प्रॉब्लम्स। जो एथिकल प्रॉब्लम्स सोसाइटी के अंदर हमें फेस करना पड़ते हैं, तो जब जब भी हम वेन एवर वी कम अक्रॉस सच एथिकल प्रॉब्लम्स, देन आर मॉरल फिलॉसफी विच वी डिवेलप्ड विद द पैसेज ऑफ टाइम, इट प्रोवाइड्स अस डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स हाउ टू टैकल, हाउ टू मेक डिसीजंस, ठीक है, कैसे आपने उन प्रॉब्लम्स को फेस करना है, कैसे टैकल करना है, और कैसे आपने अपनी मॉरल फिलॉसफी की बेस पर आपने कोई भी डिसीजन लेना होगा। तो जब हम लोग पर्सपेक्टिव्स की बात करते हैं तो हमारे पास जो है मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव्स हैं जिनके अकॉर्डिंग हम एथिकल प्रॉब्लम्स या एथिकल डिलेमास को एवेलुएट करते हैं और फाइनल कोई भी डिसीजन लेते हैं, ठीक है। दीज आर सिक्स इन नंबर: टेलियोलॉजी, यूटिलिटेरियनिज्म, डियोंटोलॉजी, रिलेटिव पर्सपेक्टिव, वर्चू एथिक्स एंड जस्टिस। अब ये कुछ ऐसे पर्सपेक्टिव्स हैं जो हमें गाइडलाइंस देंगे कि हमने कैसे मुख्तलिफ जो एथिकल सिचुएशंस हैं उनसे उनको कैसे हमने पास करना है, उनसे कैसे हमने सक्सेसफुली मूव करना है, या हमने उन सिचुएशंस के अंदर कैसे हमने डिसीजन लेने हैं, ठीक है। अब सबसे पहले है टेलियोलॉजी। टेलियोलॉजी इज आल्सो नोन एज कंसिक्वेंशलिज्म। इट फोकसेस ऑन द एंड ऑफ एन एक्शन, in essence that actual result as that which makes an action praiseworthy or blameworthy. The word teleology comes from the Greek word telos, which means end, goal or purpose. Teleology actually refers to moral philosophies in which an act is considered morally right or acceptable if it produces some desired result, such as pleasure, knowledge, career growth, the realization of self-interest, utility, wealth or even fame. ठीक है, टेलियोलॉजी एक ऐसा पर्सपेक्टिव है मॉरल फिलॉसफी का जिसका फोकस होता है कंसिक्वेंस पे, ठीक है, एंड पर, गोल पे। अब इसके अकॉर्डिंग अगर आपका कोई भी एक्शन वो कोई भी आपको रिजल्ट दे रहा है, ठीक है, तो देन इट इज़ गुड, देन इट इज, देन यू हैव टू टेक दैट एक्शन, ठीक है। अब इसको हम लोग, टेलियोलॉजी को हम लोग इगोइज्म भी कह सकते हैं, ठीक है। और इगोइज्म क्या है? इगोइज्म डिफाइंस राइट और एक्सेप्टेबल बिहेवियर इन टर्म्स ऑफ द कंसिक्वेंसेस फॉर द इंडिविजुअल। इन एन एथिकल डिसीजन मेकिंग सिचुएशन द इगोइस्ट विल चूज द अल्टरनेटिव दैट कंट्रीब्यूट्स मोस्ट ऑफ हिज और हर ओन सेल्फ इंटरेस्ट, डू द एक्ट दैट प्रमोट्स द ग्रेटेस्ट गुड फॉर वन सेल्फ। लेकिन आपने वही काम करना है जो आपके फायदे के लिए हो, ठीक है। अगर कि कोई ऐसी सिचुएशन है जिसमें आपने कोई डिसीजन लेना है, तो आप देखेंगे कि वो जो डिसीजन है वो अल्टीमेटली आपको किस हद तक फेवर करेगा। अगर वो आपको फेवर कर रहा है तो फिर आप जो है वो फाइनल डिसीजन लेंगे। इसे कहते हैं टेलियोलॉजी या इगोइज्म। अब इन सारे पर्सपेक्टिव्स को डिस्कस करने के लिए मैंने एक सिचुएशन क्रिएट कर दी है, और वो असल में वो जो सिचुएशन है, इट रिप्रेजेंट्स एथिकल प्रॉब्लम,
इट पोजेज एन एथिकल प्रॉब्लम फॉर यू. अब पहले मैं आपको सिचुएशन बता देता हूँ, फिर हम देखेंगे कि टेलियोलॉजी या बाकी जो पर्स्पेक्टिव हैं उनके अकॉर्डिंग हमने कैसे डिसीजन लेना है. अब बेटा सिचुएशन ये है कि आप एक ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, और उस ऑर्गेनाइजेशन को एक कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया है. आपके इलाके में कहीं पर एक बिल्डिंग बनाई जा रही है और उस बिल्डिंग को बनाने के लिए आपने आपको स्टील प्रोवाइड करने का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया. अब आपके पास जो स्टील है, रेडी स्टील है, वो उसका जो डिफेक्ट रेट है वो बहुत हाई है, ठीक है. लेकिन अब आपको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया, अब आपने देखना है कि आपकी जो मॉरल फिलॉसफी है, ठीक है, या आपने इस एथिकल डिलेमा से कैसे आपने निकलना है, ठीक है. अब ये आपके पास जो सिक्स हमने डिस्कस करने हैं, सिक्स पर्सपेक्टिव्स, इन पर्सपेक्टिव्स के अकॉर्डिंग आप इस सिचुएशन में क्या डिसीजन लेंगे, ठीक है. तो जैसे हमने कहा कि टेलियोलॉजी या इगोइज्म, ये कि उसमें देखा जाता है कि आपका जो एंड है वो क्या है. अगर आपका एंड इस एक्शन का या इस डिसीजन का एंड आपको बेनिफिट दे रहा है तो फिर आपने वो डिसीजन लेना है. तो अगर आप टेलियोलॉजिस्ट हैं, ठीक है, तो टेलियोलॉजिस्ट होने की बेस पर आप इस सिचुएशन में क्या डिसीजन लेंगे. आपने क्या करना है कि आप इस एथिकल डिलेमा को खामोशी के साथ आप जो है वो रिजॉल्व करेंगे. मतलब ये कि आपको पता है कि आपका जो आपकी जो कंपनी का स्टील है वो डिफेक्टेड है, उसका जो डिफेक्ट रेट है वो बहुत हाई है, ठीक है. तो अब उसके नतीजे में जो है वो बिल्डिंग कुछ टाइम के बाद कोलैप्स भी हो सकती है, ठीक है, और उस जो बिल्डिंग का ओनर है उसको लॉस भी हो सकता है और कई जानें भी ज़ाया हो सकती हैं इस इंसिडेंट में. तो अब आपने इगोइस्ट होते हुए या टेलियोलॉजिस्ट होते हुए आपने क्या करना है कि आप यहाँ इस सिचुएशन में आपने खामोश रहना है, यानी कि आपने इस जो डिफेक्ट रेट है आपने इसको डिस्क्लोज नहीं करना. क्यों? क्योंकि आपका मकसद एज एन एगोइस्ट और टेलियोलॉजिस्ट क्या होगा कि आपका जो एक्शन है वो आपके बेनिफिट के लिए हो, ठीक है. तो ये पहला पर्सपेक्टिव था. नेक्स्ट देखते हैं यूटिलिटेरियनिज्म. अब यूटिलिटेरियनिज्म इज कंसर्न्ड विद कंसीक्वेंसेस बट द यूटिलिटेरियन सीक्स द ग्रेटेस्ट गुड फॉर द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ पीपल. अब टेलियोलॉजिस्ट, जैसा कि हमने कहा कि जी वो सिर्फ इंडिविजुअल के बेनिफिट को देखते हैं, ठीक है, कि कोई भी आपका डिसीजन जो है वो आपको कितना बेनिफिट देगा. ऑन द अदर हैंड यूटिलिटेरियनिज्म क्या है कि वो भी कंसिक्वेंसेस पे ही उनके फोकस है, लेकिन वो ये देखते हैं कि इसके कंसिक्वेंसेस में कितने ज़्यादा लोगों को जो है वो बेनिफिट हो सकता है, ठीक है. यानी कि it is altogether opposite from teleology or teleologist perspective. अब इसको फर्दर हम डिवाइड करते हैं दो perspectives में. एक है rule utilitarianism और दूसरा है act utilitarianism. Rule utilitarianism determines behavior on the basis of rules designed to promote the greatest utility rather than by examining particular situation. अब इसमें आपने situations को determine नहीं करना, ठीक है, बल्कि आपने देखना है कि जो rules हैं, जो भी आप decision लेना चाह रहे हैं, ठीक है, उन वो rules जो है वो क्या इस तरह से design किए गए हैं कि जिसका ज़्यादा यूटिलिटी है, जिसका ज़्यादा बेनिफिट ज़्यादा लोगों को पहुंच रहा है, ठीक है, ना कि आपने सिचुएशंस देखनी है. ऑन द अदर हैंड एक्ट यूटिलिटेरियनिज्म एग्जामिन्स द एक्शन इटसेल्फ रादर देन द रूल्स गवर्निंग द एक्शन टू डिटरमिन वेदर इट विल रिजल्ट इन द ग्रेटेस्ट यूटिलिटी. अब रूल एक्ट यूटिलिटेरियनिज्म क्या करेंगे, वो एक्शन को देखेंगे, ना कि जो रूल्स, जिन रूल्स के अकॉर्डिंग आपने कोई भी डिसीजन लिया, ठीक है, बल्कि आपने एक्शन देखना है कि एक्ट जो है वो कितने ज़्यादा लोगों के लिए प्रॉफिटेबल डिसाइड हो सकता है, ठीक है. अब वही सिचुएशन हम लोग लेते हैं कि जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन को एक टास्क दिया गया एक बिल्डिंग के लिए स्टील प्रोवाइड करने के लिए, तो अब एज अ यूटिलिटेरियनिस्ट आप क्या करेंगे, आप देखेंगे कि जी इस
इस बिल्डिंग का क्या फ़ायदा हो सकता है। ठीक है, अब आपको पता है कि जी आपका जो स्टील है वो डिफेक्टेड है, लेकिन आपने देखना है कि जी अब आपका जो डिसीजन है इसके नतीजा में ज़्यादा ज़्यादा लोगों को क्या बेनिफिट मिल सकता है। तो आप देखेंगे कि जी इसमें लाजिम बात है बहुत सारे लोगों को के लिए यूटिलिटी है, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ जॉब्स, यूनिटी, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड कंपनी ग्रोथ। अब आपने देखना है कि जी आपकी कंपनी को भी इसमें बेनिफिट है और इकोनॉमिक ग्रोथ भी मिल रही है, ठीक है, इसके साथ आपने देखना है कि जी आपको कई लोगों को जॉब्स भी मिल रही हैं। ठीक है, तो अब देख रहे हैं कि जी अगर आपका डिसीजन जो है वो उसका कॉन्सिक्वेंसेज में ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ पीपल के लिए यूटिलिटी है, तो आप फाइनली क्या करेंगे, आप नहीं डिस्क्लोज करेंगे अपने स्टील के डिफेक्ट रेट को। और आप क्यों, क्योंकि आपने देखना देखना ये है कि इस डिसीजन के नतीजे पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कितना बेनिफिट मिल रहा है। ठीक है, तो एज अ यूटिलिटेरियनिस्ट आप क्या करेंगे, आप उसकी यूटिलिटी देखेंगे, ना कि आप ये कि डिफेक्ट क्या है। ठीक है, क्योंकि अगर आप डिफेक्ट डिस्क्लोज कर देंगे तो लोगों की जॉब चली जाएंगी, इकोनॉमिक ग्रोथ चली जाएगी, आपकी कंपनी की ग्रोथ चली जाएगी। तो लिहाजा आप खामोश रहेंगे और आप देखेंगे कि जी इसका बेनिफिट ज़्यादा लोगों को पहुँच रहा है। नेक्स्ट है डियोन्टोलॉजी। डियोन्टोलॉजी फोकसेस ऑन द मोटिवेशन फॉर अंडरटेकिंग एन एक्शन एंड इज समटाइम्स रिफर्ड टू एज ड्यूटी बेस्ड एथिक्स। इसको ड्यूटी बेस्ड एथिक्स भी कहते हैं। द वर्ड डियोन्टोलॉजी ड्राइव्स फ्रॉम द ग्रीक वर्ड डियोन मीनिंग ड्यूटी। ठीक है, इसका मतलब है कि ये आपका ड्यूटी बेस्ड एथिक्स है। कैसे? डियोन्टोलॉजिकल और नॉन कंसिक्वेंशलिस्ट फिलोसफीज फोकस ऑन द राइट्स ऑफ इंडिविजुअल एंड ऑन द इंटेंशंस बिहाइंड एन इंडिविजुअल्स पर्टिकुलर बिहेवियर रादर देन ऑन इट्स कंसिक्वेंसेस। अब डियोन्टोलॉजी जो है वो जो पर्सपेक्टिव है वो ये देखते हैं कि आपकी इंटेंशंस क्या थी, यानी कि आपने कोई भी जो डिसीजन लिया उसमें आपकी आपका मोटिव्स क्या थे, आपका आपकी इंटेंशंस क्या थी, ये नहीं कि जी आपके एक्शन का कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ, उसका नतीजा क्या निकला। ठीक है, इक्वल रिस्पेक्ट टू ऑल पर्सन्स। ठीक है, इसमें आपने देखना है कि सब लोगों को जो है वो इक्वल रिस्पेक्ट मिल रही है, सब लोगों को अपना राइट्स मिल रहे हैं, आपने ये देखना है। ये नहीं देखना कि इसके इसका नतीजा किस किस तरह से आएगा सामने। इसको फर्दर हम लोग डिवाइड करते हैं दो पर्सपेक्टिव में, रूल डियोन्टोलॉजिस्ट एंड एक्ट डियोन्टोलॉजिस्ट। रूल डियोन्टोलॉजिस्ट बिलीव दैट कन्फॉर्मिटी टू जनरल मॉरल प्रिंसिपल्स डिटरमिन एथिकलनेस। ठीक है, रूल डियोन्टोलॉजिस्ट ये देखते हैं कि जी अगर आप जो मॉरल प्रिंसिपल्स हैं इनको कन्फर्म करते हैं, इनको फॉलो करते हैं, तो आप एथिकल हैं। ठीक है, दूसरी साइड पे एक्ट डियोन्टोलॉजिस्ट देखते हैं कि दैट एक्शंस आर द प्रॉपर बेसिस ऑन विच टू जज मोरालिटी और एथिकलनेस। ठीक है, एक्ट डियोन्टोलॉजिस्ट देखते हैं कि जी आपका जो एक्शंस हैं वो बेहतरीन बेसिस हैं आपकी मोरालिटी को और एथिकलनेस को जज करने के लिए, ना कि रूल्स। अब फिर हम लोग देखते हैं वही सिचुएशन डियोन्टोलॉजिस्ट पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग, कि अगर आप डियोन्टोलॉजिस्ट हैं तो आप उस सिचुएशन में कैसे क्या आपका डिसीजन होगा। ठीक है, अब हम देखते हैं कि एज अ डियोन्टोलॉजिस्ट आपका क्या डिसीजन होगा उस सिचुएशन में। ठीक है, जहाँ पर आपकी ऑर्गेनाइजेशन को स्टील प्रोवाइड करने के लिए बोला गया, तो एज अ डियोन्टोलॉजिस्ट आप क्या करेंगे, यू वुड प्रॉबली फील ऑब्लाइज टू टेल द कंट्रैक्टर अबाउट द डिफेक्ट रेट बिकॉज ऑफ द पोटेंशियल लॉस ऑफ लाइफ दैट माइट रिजल्ट फ्रॉम एनी मिसहैप। ठीक है, और बिल्डिंग कोलैप्स। ठीक है, तो लाजमी बात है कि अगर आप जेंटोलॉजिस्ट हैं तो आप उस कॉन्ट्रैक्टर को जो बिल्डिंग बनाने वाला है, ठीक है, आप उसको क्लियरली डिस्क्लोज कर देंगे आप अपने स्टील के डिफेक्ट का। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि उसके नतीजे में जो है वो बहुत सारी
जानें भी ज़ाया हो सकती हैं और उस कॉन्ट्रैक्टर को या उस बिल्डिंग के ओनर को लॉस भी हो सकता है, ठीक है? तो इसलिए आप क्या करेंगे, क्योंकि आपने देखना है कि योर पर्सपेक्टिव इज़ इक्वल रिस्पेक्ट टू ऑल पर्सन्स, ठीक है? एज अ डियंटोलॉजिस्ट योर पर्सपेक्टिव इज़ बेस्ड ऑन इक्वलिटी, राइट फॉर ऑल, आपने सबके राइट्स को देखना है, ठीक है? तो इसलिए यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप डिस्क्लोज कर देंगे अपने स्टील के डिफेक्ट रेट का, और आप उस बिल्डिंग को कोलैप्स होने से और कई जानों के नुकसान से आप बचा देंगे। नेक्स्ट है रिलेटिव पर्सपेक्टिव। अब रिलेटिव पर्सपेक्टिव में क्या है, अकॉर्डिंग टू द रिलेटिविस्ट पर्सपेक्टिव, डेफिनेशंस ऑफ एथिकल बिहेवियर आर डिराइव्ड सब्जेक्टिवली फ्रॉम द एक्सपीरियंसेस ऑफ इंडिविजुअल्स एंड ग्रुप्स। द रिलेटिविस्ट ऑब्जर्व्स बिहेवियर विद इन अ रेलेवेंट ग्रुप एंड अटेम्प्ट्स टू डिटरमिन व्हाट कंसीक्वेंसेस ग्रुप मेंबर्स हैव रीच्ड ऑन द इशू इन क्वेश्चंस, ठीक है? अब एक रिलेटिविस्ट क्या करेंगे, रिलेटिविस्ट फिलॉसफी ये कि आपने कोई भी जो डिसीजन लेना होगा उससे पहले आप अपने ग्रुप में उस इशू को डिस्कस करेंगे और उस पूरे ग्रुप का कंसेंसस लेंगे कि वो ग्रुप किस क्या कंसेंसस डेवलप करता है जो भी इशू उनको प्रोवाइड कर दिया गया। तो आपने उस ग्रुप के डिसीजन की बेस पर आपने फाइनल अपना डिसीजन लेना होगा, ठीक है? तो अब उसी सिचुएशन में अगर आप रिलेटिविस्ट होंगे तो आपने क्या करना है कि आपने पूरे अपने जो आपके जो ग्रुप होगा उसमें आपने ये इशू रेज करना है, ठीक है, कि वेदर टू टेल द ट्रूथ अबाउट स्टील और नॉट। तो अब ग्रुप इस इशू को रिजॉल्व करेगा और अपना एक कंसेंसस डेवलप करेगा, और फिर आप क्या करेंगे उस ग्रुप कंसेंसस के अकॉर्डिंग आप डिसीजन लेंगे, ठीक है? अब आपने अगर ग्रुप कहता है कि हाँ जी बता दिया जाए तो फिर आप बता देंगे, और अगर ग्रुप ग्रुप कहता है कि नहीं आपने नहीं बताना तो फिर आप अपने डिफेक्ट रेट को डिस्क्लोज नहीं करेंगे, ठीक है? तो ये होता है रिलेटिविस्ट पर्सपेक्टिव। नेक्स्ट है वर्चू एथिक्स। वर्चू एथिक्स पोजिट्स दैट व्हाट इज मॉरल इन अ गिवन सिचुएशन इज नॉट ओनली व्हाट इज रिक्वायर्ड बाय कन्वेंशनल मोरालिटी और करंट सोशल डेफिनेशंस हाउएवर जस्टिफाइड, बट आल्सो व्हाट अ पर्सन विद अ गुड मॉरल कैरेक्टर वुड डीम अप्रोप्रिएट। वर्चू एथिक्स मेनली डील्स विद द ऑनेस्टी एंड मोरालिटी ऑफ अ पर्सन। इट स्टेट्स दैट प्रैक्टिसिंग गुड हैबिट्स सच एज ऑनेस्टी जेनरोसिटी मेक्स अ मॉरल एंड वर्चुअस पर्सन। इट गाइड्स अ पर्सन विदाउट स्पेसिफिक रूल फॉर रिजॉल्विंग द एथिकल कम्प्लेक्सिटी। अब वर्चुअल एथिक्स ये होगा कि आपने ये बेस करते हैं आपकी जो हैबिट्स हैं, गुड हैबिट्स हैं, जैसे कि ऑनेस्टी जेनरोसिटी हो गई, ठीक है? और ये बेस करता है कि कितने ऑनेस्ट और मॉरल हैं आप। तो आप अपनी मोरालिटी और ऑनेस्टी के बेस पर आप अपना डिसीजन लेंगे, ठीक है? तो अब उसी सिचुएशन को देखते हैं कि अगर वो सिचुएशन आपके साथ आए और एज अ वर्चुअलिस्ट आप क्या करेंगे, ठीक है? तो आप क्या करेंगे, आप देखेंगे कि जी क्या व्हाट आर द एलिमेंट्स ऑफ वर्चू एंड देन टेल द प्रोस्पेक्टिव कस्टमर अबाउट द डिफेक्ट रेट एंड अबाउट हिज कंसर्न्स रिगार्डिंग द बिल्डिंग ऑफ दैट बिल्डिंग, ठीक है? अब आपने देखना है कि जी उस जो आपका जो प्रोस्पेक्टिव कस्टमर है, आपने अपने उस एलिमेंट्स, सारे एलिमेंट्स, वर्चुअस एलिमेंट्स को आपने कंसिडर करना है, और उसके बाद आपने देखना है कि आपने उसको बताना है या नहीं बताना, ठीक है? अब यहाँ पर आपकी जो मोरालिटी है, आपकी जो ऑनेस्टी है, वो डिटरमिन करेगी आपके डिसीजन को कि व्हाट सॉर्ट ऑफ एक्शन, व्हाट सॉर्ट ऑफ डिसीजन यू टेक फाइनली। नेक्स्ट इज जस्टिस। आइडियाज ऑफ जस्टिस एज अप्लाइड इन बिजनेस रिलेट टू एवेल्यूएशंस ऑफ फेयरनेस। जस्टिस रिलेट्स टू द फेयर ट्रीटमेंट एंड ड्यू रिवॉर्ड इन अकॉर्डेंस विद एथिकल और लीगल स्टैंडर्ड्स।
Justice means giving each person what he or she deserves, or in more traditional terms, giving each person his or her due. ठीक है, जस्टिस का ये मतलब होता है, जस्टिस को हम लोग फेयरनेस भी कहते हैं. ठीक है, और फेयरनेस या जस्टिस ये कि आपने देखना है कि हर बंदा क्या डिजर्व कर रहा है. ठीक है, या ट्रेडिशनल टर्म्स में हम ये भी कह सकते हैं कि गिविंग ईच पर्सन हिज और हर ड्यू, हर बंदे को उसका जो ड्यू है, उसका जो शेयर है, वो देना. जस्टिस एंड फेयरनेस आर क्लोजली रिलेटेड टर्म्स दैट आर ऑफन टूडे यूज इंटरचेंजेबली. ठीक है, दोनों सेम टर्म्स हैं और आजकल ज़्यादातर इनको इंटरचेंजेबली भी यूज़ किया जा रहा होता है. ठीक है, अब जस्टिस में ये है कि आपने देखना है कि हर बंदे का क्या शेयर है. ठीक है, तो अब इसी सिचुएशन में आपका क्या पर्सपेक्टिव होगा कि आपने देखना है कि यहाँ पर आपने जब जस्टिस की बात करेंगे या आप फेयरनेस की बात करेंगे तो यहाँ पर मोर और लेस योर डिसीजन वुड बी आइडेंटिकल टू डियंटोलॉजिकल मॉरल फिलॉसफी. दैट इज ही वुड फील ऑब्लिगेटेड टू टेल ऑल अफेक्टेड पार्टीज अबाउट द डिफेक्ट रेट ऑफ स्टील एंड द पॉसिबल कंसिक्वेंसेज ऑफ इट. ठीक है, अब आपने जस्टिस की बेस पे जब डिसीजन लेंगे तो आप क्या करेंगे कि जो जो पार्टीज हैं उन सारी पार्टीज को आप बताएंगे. ठीक है, कि इसमें आपका जो डिफेक्टेड रेट है वो क्या है. ठीक है, और इसमें हर एक को क्या लॉस हो सकता है, यानी कि जो बिल्डिंग का ऑनर है उसको क्या लॉस होगा, जो कॉन्ट्रैक्टर है उसको क्या लॉस होगा, और अगर कोई भी मिसहैप होता है तो कितनी जानें ज़ाया हो सकती हैं. तो जस्टिस की बेस पे आप फाइनली ये डिसीजन लेंगे. ठीक है, तो ये थे सिक्स पर्सपेक्टिव्स, मॉरल फिलॉसफी के सिक्स पर्सपेक्टिव्स, और हमने देखे कि ये हैं क्या, और हमने एक सिचुएशन सामने रखी और वो सिचुएशन पोज कर रही है एथिकल प्रॉब्लम को, और उस एथिकल प्रॉब्लम को हमने इन सिक्स पर्सपेक्टिव्स में देखा कि हर पर्सपेक्टिव में हम उस एथिकल प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्व करेंगे और हमारा क्या डिसीजन होगा. ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आई होगी. थैंक यू.